इन प्रीवियस लेक्चर्स वी हैव स्टार्टेड अर्थ वर्क इन एक्सकेवेशन इन केस ऑफ कैनाल्स. तो वी हैव स्टार्टेड द प्रॉब्लम्स इन विच वी हैव फाइंड आउट द अर्थ वर्क विच हैज बीन रिक्वायर्ड फॉर डिगिंग एंड अर्थ वर्क विच हैज बीन रिक्वायर्ड फॉर फिलिंग ऑन बोथ द बैंक्स. ठीक है, तो इन सेम वे समवॉट डिफरेंट डाटा इट हैज बीन यूज्ड इन टूडेज लेक्चर्स टू फाइंड आउट द again the quantity of digging and to find out the quantity of filling also in both the banks. Okay, so first of all I am reading the question which things are given. First we will go through the different things which has been mentioned in the question, then we will find out or we will draw the figure and we will try to calculate the quantity of digging and quantity of banking. Okay, filling. To calculate the quantity of earthwork of a portion of a canal with the following data. Bed width, yes, so here bed width it has been given as 5 meters. That means capital B it has been given as 5 meters. Slope in digging it has been given as 1:1. That is capital S it has been given. If you can see this in the figure, this is nothing but we have drawn a figure. तो अब डिगिंग का स्लोप मतलब क्या है कि कैपिटल एस. ठीक है, यहाँ पे जो नीचे रहेगा ग्राउंड लेवल से नीचे जो डिगिंग पार्ट रहेगा तो कैपिटल एस इज इक्वल टू 1. What about this bed width? So capital B is equals to 5 meters. It has been given. Capital S it has been given as 1. Digging quantity of digging it has been given as 1. Next side slope of banking. ठीक है, तो both the banks के लिए दोनों same है. Side slope for both the banks it has been given as 1.5. That means for both the cases. मतलब S1 for left bank and S1 for right bank. दोनों bank के लिए कितना slope maintain होगा? 1.5. ठीक है. तो बोथ द बैंक्स के लिए S1 इज इक्वल्स टू 1.5. नेक्स्ट लाइन में देखो टॉप विड्थ ऑफ लेफ्ट बैंक इज 3 मीटर्स. दैट मींस B1 इट हैज बीन गिवन एज 3 मीटर्स. B1 स्मॉल B1 इट हैज बीन गिवन एज 3 मीटर्स. वेयर एज टॉप विड्थ ऑफ राइट बैंक, राइट बैंक क्या है? B2. तो स्मॉल B2 इट हैज बीन गिवन एज 1.5 मीटर्स. तो इट मे बी इन डिफरेंट विड्थ, देयर मे बी अ डिफरेंट विड्थ बट स्लोप विल बी सेम. S1 जो है वो स्लोप विल बी सेम, विड्थ में वैरी. जैसा पिछले प्रॉब्लम में यू हैव सीन द विड्थ ऑफ बोथ द बैंक्स वेयर सेम, बट इन दिस टुडेज प्रॉब्लम द विड्थ ऑफ लेफ्ट बैंक इज 3 मीटर्स एंड विड्थ ऑफ राइट बैंक इट हैज बीन 1.5 मीटर्स. मतलब B1 स्मॉल B1 इज इक्वल्स टू 3 मीटर्स एंड स्मॉल B2 इट हैज बीन गिवन एज 1.5 मीटर्स. वेयर एज दीज आर द रोड लेवल्स इट हैज बीन गिवन, दैट इज द चेंजेस ऑफ रोड्स इट हैज बीन गिवन एज 0, 50, 100, 150, 200, 250. दैट मींस द डिफरेंस इट हैज बीन गिवन एज 50 मीटर्स. डिफरेंस बिटवीन द टू चेंजेस इट हैज बीन गिवन एज 50 मीटर्स. वेयर एज GL इज ऑल्सो गिवन 100, 100.31, 52, 57 एंड 99.68 एंड फाइनली द 99.21. तो GL इट हैज बीन ऑल्सो गिवन. You have seen in previous problem that proposed level was also given. PL was also given. FL or PL is one and the same. Proposed level or formation level in previous problem it was given. So here in this case, proposed level it has not been mentioned. But beyond this, a statement it has been given. Here we have written this side slope in cutting. Side slope on both the banks it has been given as 1.5. Yes, and height of bank. Yes. This statement is also very very important. The height of bank from the bed. क्या मतलब है इसका? Height of bank from the bed के क्या मतलब होगा? What this statement says? Height of bank from the bed. Capital H. Okay. Capital H. Yes. So height of bank from the bed it has been given as capital H as 2.55. ठीक है? So in previous case it was given in the form of FSL and freeboard. Full supply level given था और उसके साथ साथ था freeboard. तो अगर याद होगा आपको तो 1 मीटर था और 44 सेंटीमीटर था, तो ऐसा बन के वो 1.44 मीटर हो गया था. ठीक है, बट इन टुडेज प्रॉब्लम कैपिटल एच इज डायरेक्टली गिवन. एफएसएल का भी नाम नहीं आया है और फ्री बोर्ड इट इज आल्सो नॉट बीन गिवन. दैट मींस दिस, अगर यू हैव सीन दिस फिगर, तो यहाँ पे बॉटम से लेके टॉप तक जितना फ्लो होगा अपना वाटर टॉप लेवल तक अप टू द विड्थ ऑफ द बोथ द बैंक्स, जहाँ पे विड्थ अपनी रह रही है वहां तक अगर फुल अगर फ्लो हो रहा है वाटर का, तो दैट हाइट इट हैज बीन गिवन एज कैपिटल एच एस 2.55. यस, तो जो मेरा एक्सप्लेन करना जो इंपॉर्टेंट था वो था कि प्रपोज लेवल इट हैज नॉट बीन गिवन, बट इंस्टेड ऑफ प्रपोज लेवल हियर अ स्टेटमेंट इट हैज बीन गिवन. व्हाट इज दैट स्टेटमेंट?
longitudinal slope of the bed is equal to 1 in 5000. ठीक है, दैट मीन्स लेंथवाइज लॉन्जिट्यूडनल इज लेंथवाइज स्लोप. ठीक है, तो लेंथवाइज अगर स्लोप अगर देखा जाए तो लॉन्जिट्यूडनल स्लोप ऑफ द बेड इज 1 in 5000. तो व्हाट दिस स्टेट दिस स्टेटमेंट सेज दैट वी हैव टू फाइंड आउट द प्रपोज्ड लेवल. ठीक है, तो प्रपोज्ड लेवल जो रहेगा अपना वो कैलकुलेट करना है डिपेंडिंग अपॉन दिस स्लोप विच हैज बीन मेंशन. तो 1 in 5000 के स्लोप से we have to find out the proposed level for the different changes. ठीक है, तो different changes के लिए अपने ये conditions follow करके we have to find out. But here it has not been mentioned as whether we have to take upward gradient or downward gradient. तो अगर अगर आपको recall हो रहा होगा कि in previous road के जो problems में we have seen that formation level of next change is equals to formation level of previous change plus or minus 1 upon gradient into change difference. ये formula से अपन निकाल देते proposed level. तो वही formula use करेंगे, but whether we have to take plus sign or minus sign for this longitudinal slope of the bed. क्या लेंगे आप यहाँ पे, plus लेंगे क्या minus लेंगे? Formula याद होए सबको? Minus. Formula recall हो रहा है आपको? Proposed level का formula yes, क्या था? Yes sir. प्रपोज लेवल का फॉर्मूला क्या था, फॉर्मेशन लेवल का, कि प्रपोज लेवल ऑफ नेक्स्ट चेंजेस इज इक्वल टू प्रीवियस चेंजेस प्लस और माइनस 1 अपॉन ग्रेडिएंट इनटू चेंजेस डिफरेंस. अब यहां पे माइनस लेंगे कि प्लस लेंगे वो एक इंपॉर्टेंट है. तो हियर वी विल टेक एज क्या लेंगे बोलो? माइनस. माइनस व्हाई वी विल टेक इन दिस फॉर्मूला एज माइनस, व्हाई वी आर टेकिंग माइनस साइन? Any idea of this? Why we are taking this minus sign? मेरे पास formula भी है, वो formula मैं paste भी कर लेता हूँ, मैं थोड़ा सा देख लेता हूँ. यहाँ पे मेरे पास formula है, वो proposed level का जो formula था. Yes, yes, this is the formula. Here we are having this formula. We are using this formula. ये जो formula है नीचे में दिख रहा है, FL. FL is of next change is equals to FL of previous change is minus. So why we are taking minus sign? Why not we are taking plus sign? Any answers for this? क्या आंसर हो सकता है इसका बताओ? सर डिगिंग कर रहे हैं सर अपन. यस डिगिंग कर रहे हैं सर. डिगिंग कर रहे हैं नहीं तो कट में जाएंगे सर. नहीं माइनस साइन डिगिंग से होता है ठीक है, बट क्या है कि व्हाई वी आर टेकिंग माइनस साइन, व्हाई नॉट वी आर टेकिंग प्लस ग्रेडियंट? नेगेटिव ग्रेडियंट क्यों ले रहे आप? नेगेटिव ग्रेडियंट क्यों ले रहे? पॉजिटिव ग्रेडियंट क्यों नहीं ले रहे? व्हाई वी आर क्योंकि वो कटिंग में जा रहा है. कटिंग? अच्छा कटिंग में जा रहा है, मगर कटिंग के बेस पे आप डिगिंग भी फाइंड कर रहे हो उसका. एक बार आपने कटिंग का डेप्थ निकाल दिए, ठीक है, अब आप देख रहे होंगे यहाँ पे फाइनली जब इम्पैक्टमेंट का जब लिख रहे आप राइट साइड के जो सेक्शन में, तो जो कटिंग का जो था डेप्थ उसी के बेस पे आपका स्मॉल एच निकल रहा है. ठीक है ना, तो वो तो आंसर मतलब कि डिगिंग में है इसलिए अपन माइनस ले रहे हैं, थोड़ा सा एक इनअप्रोप्रिएट आंसर है वो, थोड़ा सा है ना. माइनस व्हाई वी आर टेकिंग दिस माइनस साइन फॉर दिस कैलकुलेशंस ऑफ प्रपोज लेवल, फॉर्मेशन लेवल बोलो या फिर प्रपोज लेवल बोलो या फिर यहाँ पे उसने आरएल नाम दिया था, रिड्यूस लेवल नाम दिया है. ठीक है, तो जो भी नाम दो आप, तो वो निकालने के लिए व्हाई वी आर टेकिंग दिस माइनस साइन, व्हाई नॉट वी आर टेकिंग पॉजिटिव साइन? Any answers beyond this? Baki log, why we are taking minus sign for in this formula to find out the formation level? Naman, Puja, Sandesh, Sanket, why we are taking minus sign? Sushma Verma, minus sign kyun le rahe aap? Sir, digging ke andar hai na, digging mein minus. डिगिंग तो होगा ना, डिगिंग तो है ही ना, लेफ्ट साइड में डिगिंग है, बट वही बेस पे आप इम्बैकमेंट भी फाइंड कर रहे हैं, मतलब डिगिंग भी निकल रहा है उसी के बेस पे, इम्बैकमेंट मतलब फीलिंग भी निकल रहा है. तो थोड़ा सा ये एक प्रॉपर वर्ड नहीं हो रहा है कि भाई डिगिंग की वजह से अपन माइनस ले रहे बोल के, थोड़ा सा वर्ड मतलब एक प्रॉपर नहीं हो रहा है उसका, तो प्रॉपर आंसर नहीं आ रहा है माइनस व्हाई वी आर टेकिंग. डिगिंग होने की वजह से वी आर टेकिंग माइनस और सम अदर रीजन इज देयर. फ्लो ऑफ वाटर के लिए. हाँ कौन बोला ये? मुनीब बोला शायद से.
मुनीब, यस दिस इज द लॉजिकल आंसर, ठीक है ना. व्हाई वी आर टेकिंग माइनस साइन, बिकॉज वी आर कंस्ट्रक्टिंग अ कैनाल, और कैनाल का काम क्या रहता है, फ्लो ऑफ वाटर, और फ्लो ऑफ वाटर, नेचुरल फ्लो ऑफ वाटर मेंटेन करने के लिए मेरा पानी जो है डैम अपस्ट्रीम पे था और मेरा यूजेज डाउनस्ट्रीम पे है, तो मैं अगर प्लस लेता हूँ तो रिवर्स पानी जाएगा और माइनस लेता हूँ तो फ्लो ऑफ वाटर फ्रॉम अपस्ट्रीम टू डाउनस्ट्रीम होगा, और प्लस लेता हूँ तो अगर आपने देखेंगे रोड में माइनस कब लेते थे, जब नीचे की तरफ होता था, ठीक है, और प्लस कब लेते थे, जब ऊपर की तरफ अगर रोड में कुछ कटिंग होती थी, ठीक है ना, तो ऊपर में अगर होता था ऑन्डुलेशन में, तो इसलिए माइनस इसलिए ले रहे हैं आप क्योंकि वी आर फाइंडिंग आउट द क्वांटिटी फॉर कैनाल्स फॉर फ्लो ऑफ वाटर, फ्लो ऑफ वाटर मालूम करने के लिए, क्योंकि माइनस लेंगे तो मेरा पानी जो रहेगा वो फ्लो ऑफ वाटर फ्रॉम अपस्ट्रीम से डाउनस्ट्रीम पे फ्लो होगा, तो इसलिए माइनस ले रहे हैं आप फ्लो ऑफ वाटर के लिए. अगर माइनस नहीं लेंगे आप तो वहाँ पे फ्लो ऑफ वाटर मेंटेन नहीं होगा. वी हैव टू मेंटेन द नेचुरल फ्लो ऑफ वाटर. ये थोड़ा सा बहुत इंपॉर्टेंट है, ये स्टेटमेंट आपके पूरे क्वेश्चन में कहीं मेंशन नहीं है कि यू हैव टू टेक पॉजिटिव साइन, वेदर वी हैव टू टेक अपस्ट्रीम अपवर्ड ग्रेडियंट और डाउनवर्ड ग्रेडियंट. ग्रेडियंट वर्ड यूज होता है ना, तो अपवर्ड ग्रेडियंट लेना है कि डाउनवर्ड ग्रेडियंट लेना है, पूरे प्रॉब्लम में कहीं पर भी मेंशन नहीं होगा. बट कैनाल होने के वजह से ये लॉजिकल वे है कि वो डाउनवर्ड ही ग्रेडियंट होगा, डाउनवर्ड ही ग्रेडियंट होगा, माइनस ही रहेगा, बिकॉज फ्लो ऑफ वाटर ऊपर से नीचे की तरफ आता है, तो इसलिए माइनस होगा. सर, क्लियर टू एवरीवन? यस सर. हाँ ठीक है, डिगिंग था मगर एक थोड़ा सा मतलब थोड़ा सा इनसफिशियंट आंसर था वो. डिगिंग वाला जो कंसेप्ट आप बता रहे थे वो भी करेक्ट था मगर इनसफिशियंट था. यहाँ पे जो माइनस ले रहे because we are having a flow of water from the downstream side, ठीक है ना, downstream side के flow होने के वजह से we are taking this as negative sign, ठीक है. तो ये बहुत important था आज के lecture में, मतलब यही सारा मतलब ये statement बहुत ज़्यादा important था, इसलिए मैंने ये formula paste किया फिर से और minus sign को explain किया कि why we are taking this minus sign, because we have to maintain the slope of water. डाउनवर्ड ग्रेडियंट में अपने पास पानी फ्लो होगा, अपवर्ड में फ्लो करने के लिए मोटर लगानी पड़ती है, एक्स्ट्रा एफर्ट लगता है. मेरे पास नीचे में अगर म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन का टैंक है और मेरे पास टू स्टोरी का घर है तो क्या होगा, मेरे पास मतलब अपस्ट्रीम में अगर पानी पहुंचाना है ऊपर की तरफ तो मोटर लगेगा मेरे पास, है ना, एक्स्ट्रा मैकेनिकल इक्विपमेंट्स लगेंगे जो फ्लो ऑफ वाटर को ऊपर की तरफ लेके जाए. बट नीचे की तरफ लेके जाना है तो मेरे को ऐसा स्लोप मेंटेन करना पड़ेगा, ऐसा मतलब ग्राउंड लेवल मेंटेन करना पड़ेगा कि नेचुरल वे में विदाउट एनी मोटर वो अपना क्या हो फ्लो हो जाए पानी, है ना, इसलिए वी आर टेकिंग एज माइनस साइन. ओके, तो नेक्स्ट इज ये रोड चेंजेस गिवन, वी हैव स्टेटेड दिस रोड चेंजेस, यहाँ पे लिख लिया अपन ने, और जीएल जो मेंशन था अपने पास गिवन इसमें क्वेश्चन में वो सारा जीएल यहाँ पे मेंशन कर दिया, 100 है, 100.315257 and 99.6 and finally 99.21. These are the various changes, ground levels given. Again, RL is also given. Ye statement bhi bahut important hai. The first RL it has been given. The first RL kaun sa hai dekho? First RL it has been given as 98.50 at station 0. So, 0 station ke liye first it has been given as 98.50. So, 98.50 for first it has been given. अब यही फॉर्मूले से we have to find out the remaining, ठीक है ना, ये फॉर्मूले से क्या करो आप remaining का find करो, तो remaining का निकालो, 98.50 first आ गया, तो FL और PL at next change is equals to 98.5 minus 1 upon 5000 multiplied by 50, change difference कितना है 50, कितना आएगा बताओ, 98.49 divided by 5000 and multiplied by 50. ये अपने पास फॉर्मूला बन गया. ठीक है, तो कितना आ रहा है, 98.49 आ रहा है नेक्स्ट आंसर. अगर ये फॉर्मूले में अगर डालेंगे तो 98.49 बराबर है, करेक्ट है, यस 98.49.
नेक्स्ट 98.49 माइनस 1 अपॉन 5000 इनटू 50 कितना आएगा? 98.48. ये कैलकुलेट करो, ये आंसर्स मैं मतलब बोल रहा हूँ कि ये रॉन्ग भी हो सकते हैं, ठीक है ना? ये आपको थोड़ा सा टैली कर लो कि वेदर दिस आंसर्स आर करेक्ट और नॉट, ठीक है? तो 98.48 करेक्ट है? यस यस सर, सर पूरी करेक्ट हो। अच्छा, पूरे वैल्यूज करेक्ट है, ठीक है? तो दैट मींस 0.48, 0.47, 0.46 एंड 0.45 ऑल दीस वैल्यूज आर करेक्ट। हियर वी हैव टेकन विद द हेल्प ऑफ द माइनस साइन, ठीक है ना? माइनस साइन की वजह से वी हैव टेकन दिस ऑल द वैल्यूज। नेक्स्ट इज ओके, नेक्स्ट वैल्यू रहेगा इसका डेप्थ ऑफ डिगिंग। अब डेप्थ ऑफ डिगिंग अगेन मैंने पिछले प्रॉब्लम्स में बताया था कि ऑलवेज टू फाइंड आउट डी, हाउ टू फाइंड आउट द डेप्थ ऑफ डिगिंग, डी इज इक्वल टू एफएल माइनस जीएल, एफएल बोलो या फिर पीएल बोलो, पीएल माइनस जीएल। तो पीएल इज 98.5 माइनस 100, तो क्या होगा? माइनस 98.5 माइनस 100, तो कितना आएगा? माइनस 1.5, माइनस 1.5। बट वी विल नॉट राइट डाउन द माइनस साइन, व्हाई? बिकॉज़ इट इज अज्यूम्ड दैट All these calculations are under the digging. So digging में होने की वजह से अब मैं minus फिर से नहीं लिखूंगा, but we have stated in the column as depth of digging. तो अब minus लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है? So minus that is 1.5. वैसे 98.49 minus 100.31 ये बराबर है 1.89. Yes sir. Next is 2.04. Yes sir. Next is 2.1. तो सारी वैल्यूज सही है। अच्छा, सारे वैल्यूज करेक्ट है, ठीक है? तो ऑल द वैल्यूज आर करेक्ट। तो दीज आर द डिगिंग क्वांटिटीज, मतलब 0.76 तक दीज वैल्यूज आर करेक्ट। अब देखेंगे पिछले प्रॉब्लम में और ये प्रॉब्लम में थोड़ा सा डिफरेंस क्या है कि इन प्रीवियस प्रॉब्लम वी हैव यूज्ड द मीन एरिया मेथड्स, ठीक है ना? हियर वी आर यूजिंग एज मिड सेक्शनल मेथड। ऐसा कोई मेथड इट हैज बीन नॉट मेंशन इन द क्वेश्चन, but you can state or you can write down here as we are using as mid sectional method, theek hai na? Yahan pe state kar do ki we are using as mid sectional method, theek hai? We are using as mid sectional method, sectional kaun sa method use kar rahe hai aap? Mid sectional method, theek hai? Mid sectional method we are using as mid sectional method. मिड सेक्शनल मेथड में यूज करने के लिए क्या रहेगा कि वी हैव फाइंड आउट मीन डेप्थ, तो मीन डेप्थ निकालना चालू करो। 1.5 प्लस 1.82 डिवाइडेड बाय 2 कितना आएगा? 1.66 आ रहा है। यस सर, बराबर है 1.66। यस सर, करेक्ट है। Finally, 1.22 plus 0.76 divided by 2. 0.99. Barabar? Yes, sir. Yes, sir. That means we are using mid-sectional method and the values for DM, that is mean depth, is correct. 1.66 se leke last tak 0.99 tak, these values are correct. Okay. Next, we are finding out first the quantity of digging. Jo apne highlight kiye the yahan pe green mein, so first we are finding out the digging. तो डिगिंग के लिए क्या क्या टर्म्स इंपॉर्टेंट है वो अपन ने हाईलाइट किया ऊपर में। तो कैपिटल बी इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, विच हैज बीन गिवन एज 5 मीटर्स। एस इज ऑल्सो यूज फॉर डिगिंग, फॉर्मूले में एस भी यूज होता है, तो एस इज गिवन फॉर डिगिंग एज 1। तो कैपिटल बी इज गिवन एज 5 एंड कैपिटल एस इज गिवन एज 1। तो फॉर्मूला क्या रहता है अपने पास? नॉर्मली बी डी प्लस एस डी स्क्वायर। तो बी डी के बजाय आप क्या यूज होगा? बी डी एम, डी एम, डी एम वाई, बिकॉज वी आर यूजिंग द मिड सेक्शनल मेथड। तो बी डी एम, तो बी इज 5 इंटू 1.66 8.3
डबल थ्री 8.33 डबल थ्री। इसके बाद 1.93 मल्टीप्लाइड बाय 5 9.65 बराबर 9.65। वैसे 5 मल्टीप्लाइड बाय 2.07 10.35 यस। नेक्स्ट इज 5 मल्टीप्लाइड बाय 1.66 इज सेम 8.3 एंड 5 मल्टीप्लाइड बाय 0.99 4.95 दैट मींस वी हैव कैलकुलेटेड BDM ठीक है। एक्चुअल फार्मूला BD रहता है बट एज वी आर यूजिंग DM तो BDM SDM स्क्वायर और SD स्क्वायर वन एंड द सेम SDM स्क्वायर बिकॉज वी आर यूजिंग द फार्मूला SDM तो यहाँ पे DM लिख सकते हैं आप SDM स्क्वायर ठीक है SDM स्क्वायर तो SDM स्क्वायर का फार्मूला अगेन S इज गिवन एज 1 एंड DM स्क्वायर दैट इज 1.66 स्क्वायर 1 into 1.66 square मतलब सिर्फ square करते जाओ इसका 1.66 square 2.75 yes 1.93 square 3.725 2.07 square 4.2849 बराबर 1.66 square तो सेम हो जाएगा 0.99 square 0.9801 that means these values are again SD square ke values are correct then finally we are finding out the areas area is just the addition of BD and SD square ka dono ka addition kar lo to 8.3 plus 2.7556 kitna aayega 11.0856 okay points mein thoda sa difference aa raha hai to 11.0 is correct 9.65 plus 3.7249 13.35 plus 4.2849 14.6349 plus 2.75 56 11.0 and finally 5.9301 ठीक है। दैट मींस एरिया कैलकुलेशंस इज अगेन करेक्ट। नेक्स्ट इज फाइनली वी आर फाइंडिंग आउट द क्वांटिटी। क्वांटिटी क्या रहेगा एरिया इनटू डेप्थ और एरिया इनटू लेंथ। तो लेंथ बोलो या फिर वी कैन कॉल दिस एज डिस्टेंस बोलो या फिर डी बोलो और लेंथ बोलो वन एंड द सेम। हियर डिस्टेंसेस आर गिवन एज द डिफरेंस एज 50 50 में से 0 गया तो कितना होगा 50 100 में से 50 गया तो अगेन 50 150 में से 100 गया तो अगेन 50 तो एंड सो ऑन अप टू द लास्ट द लेंथ इट हैज बीन गिवन एज द डिफरेंस इन द डिस्टेंस इट हैज बीन गिवन एज 50 तो वी हैव टेकन एज 50 डिफरेंसेस सबके लिए 50 हो गया था सेम ही था है ना। तो 50 इनटू 11.0556 552.78 ठीक है। तो मेरे हिसाब से बाकी के आंसर्स भी करेक्ट होंगे मे बी देख लो एक बार 13.3749 मल्टीप्लाइड बाय 50 668.745 एंड फाइनली 50 मल्टीप्लाइड बाय 14.6349 731.749 745 50 मल्टीप्लाइड बाय 11.0556 552.778 एंड 50 मल्टीप्लाइड बाय 5.9301 296.505 In this way, just we have added this all the quantities, and the quantity comes to be 2805.55 ठीक है। So this is nothing but the quantity of digging, ठीक है। So ये कौन सी quantity हो गई? So this is nothing but the quantity of digging. Here digging quantity, we can write down the here statement as digging. Digging, ठीक है? Digging is equal to ये अपने पास क्वांटिटी ऑफ डिगिंग आ गया है दैट इज 2802.55 क्वांटिटी ऑफ डिगिंग इट हैज बीन टेकन एज 2805.55 ये क्वांटिटी ऑफ डिगिंग आ गया है। नेक्स्ट इज डिगिंग का क्वांटिटी यहाँ पे खत्म हो गया है पूरे कैलकुलेशंस में। नेक्स्ट इज एम्बैकमेंट। एम्बैकमेंट और फिलिंग बोलो बैंकिंग बोलो एम्बैकमेंट है वन एंड द सेम ठीक है। These things are used for calculations. So we are using B1 that is left width
इट इज वेरी इंपॉर्टेंट. तो बी वन यहाँ पे स्टेट कर दिया अपने, 3 meters गिवन है. बी टू राइट साइड वाला जो है विड्थ इट हैज बीन गिवन एज 1.5, whereas S1 for both the banks it has been given as 1.5. so these things are mentioned in the questions. ye question mein already mentioned hai apne paas. to see ke base pe we will find out the quantity of banking on both the banks. theek hai, both the banks ka combined way mein we will find out. uske liye we have to find out small h. small h nikalne ke liye, because height is very very important and height depends upon small d. this small h depends upon small d. small d ka jo slope maintain hoga wohi slope small h ka rahega. इसलिए स्मॉल डी इज अगेन इम्पॉर्टेंट. तो स्मॉल डी जो वैल्यू निकलेंगी वही उसी के बेस पे वी विल फाइंड आउट स्मॉल एच. एंड कैपिटल एच इज द गिवन डाटा. कैपिटल एच में कोई चेंज रहेगा इसमें, मतलब कोई चेंजेस नहीं है. तो कैपिटल एच इट हैज बीन गिवन एज 2.55. तो वी हैव राइट रिटन एज 2.55 इन दिस केस फॉर कैपिटल एच. दैट इज हाइट ऑफ बैंक अबाउ बेड, बेड से ऊपर में और अप टू टॉप लेवल तक, फ्लो ऑफ वाटर तक, द हाइट इट हैज बीन गिवन एज 2.55. इसमें कोई चेंज नहीं रहेगा. बट दिस स्मॉल एच विल बी डिपेंडेंट फुल्ली ऑन दिस स्मॉल डी. स्मॉल डी का जो स्लोप मेंटेन होगा, जो स्लोप 1 in 5000 था, तो वो 1 in 5000 द सेम स्लोप विल बी मेंटेन ऑन बोथ द बैंक्स. इट विल बी मेंटेन ऑन बोथ द बैंक्स. ठीक है, तो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. ऐसे मतलब थोड़ा सा आपको सोचना पड़ेगा, लॉजिकली थिंक मतलब रीजनिंग करना पड़ेगा कि ये सारा जो कैलकुलेशंस फील्ड पे अगर होता है तो ये सारे कैलकुलेशंस में क्या मतलब आउटपुट निकलता है. ठीक है, तो जो स्लोप आपने स्मॉल डी का लिए थे 1 in 5000, एक बार हो गया था जो स्लोप, वही स्लोप पे आप दोनों तरफ में बैंक्स कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं. ठीक है, स्मॉल एच, दैट मींस स्मॉल एच विल बी डिपेंडेंट ऑन स्मॉल डी. इसलिए आपने फॉर्मूला यूज किया कि देखो यहाँ पे, दैट इज एच इज इक्वल्स टू स्मॉल एच इज इक्वल्स टू कैपिटल एच इज द फिक्स्ड वैल्यू, दैट इज द फुल सप्लाई लेवल टॉप तक जो रहता है, माइनस माइनस डी एम विच वी हैव ऑलरेडी कैलकुलेटेड. दिस कॉलम, ये जो कॉलम है, ये जो वैल्यूज आपने कैलकुलेट किए थे इससे पहले में, ये सारे 1.6 से लेके 0.99 तक, ये सारे वैल्यूज इंपॉर्टेंट है इन ऑर्डर टू फाइंड आउट स्मॉल एच, इन ऑर्डर टू फाइंड आउट द स्मॉल एच. अब 2.55 माइनस 1.66 कितना आएगा? 0.89. ठीक है, 0.89. वैसे 2.55 माइनस 1.93 कितना आएगा? 0.62. उसके बाद 0.48. 2.55 माइनस 2.07, मैंने जो हाईलाइट किया येलो में वो, तो 0.48. वैसे 2.55 माइनस 1.66 इज द सेम एज 0.89. फाइनली 2.55 माइनस 0.99 इज 1.56. ठीक है, so these values are very very important, which is dependent on mean depth. why we are not taking taken the depth of digging ka kyun nahi liye, kyunki ye to depth of digging tha, ye le sakte the apan. h there is h is equals to capital h minus, instead of dm we can take as d. d se nikal raha tha, but as we are using the formula as mid sectional method, so we are using dm hai na. previous problem mein we have taken as d, but here we have taken as dm. why? बिकॉज वी आर यूजिंग द फॉर्मूला एज डी एम. डी एम का फॉर्मूला यूज होने की वजह से वी हैव टेकन एज द वैल्यू ऑफ डी एम, वी हैव टेकन द वैल्यू ऑफ डी एम. ठीक है, थोड़ा सा चेंज होते जाता है जैसे जैसे डाटा और कुछ मेथड अलग यूज हो रहा है, तो थोड़ा सा माइन्यूट देयर इज चेंजेस इन द प्रॉब्लम. ठीक है, तो इंस्टेड ऑफ दिस वी हैव टेकन एज डी एम. यहाँ पे कैलकुलेशन हो गया. फाइनली द फॉर्मूला क्या अपने पास, हियर द फॉर्मूला इज ऑल्सो रिटन इन द टॉप. टॉप में देखेंगे आपने फॉर्मूला रिटर्न है, दैट इज सेक्शन इन बैंकिंग इज इक्वल्स टू, ये फिगर के नीचे में लिखा था मैंने, बी वन प्लस बी टू इन टू एच प्लस 2s1h2, बी वन प्लस बी टू इन टू एच प्लस 2s1h2. ठीक है, बी वन लेफ्ट बैंक राइट बैंक इन टू हाइट ऑफ बैंकिंग प्लस 2 times द स्लोप मल्टीप्लाइड बाय हाइट ऑफ बैंकिंग स्क्वायर, हाइट ऑफ बैंकिंग स्क्वायर. तो लेफ्ट साइड का एडिशन कर लो, बी वन प्लस बी टू इन टू एच, तो बी वन इन दिस केस इज 3 meters, बी टू इज 1.5. तो 3 plus 1.5 is 4.5 multiplied by h, that is 0.89. कितना आएगा इसका बताओ? 4.005. yes, 4.005. same way b1 plus b2 into 0.62. 2.79. same way that is b1 plus b2 into 0.48.
2.16 एंड b1 plus b2 into 0.89 square again same hi aayega wo finally last value b1 plus b2 into 1.56 7.02 ठीक है अब नेक्स्ट अब राइट साइड के अगेन और एक थी फॉर्मूले में ओरिजिनल फॉर्मूले में देखो 2s1h2 मतलब 2s1h2 भी रिक्वायर्ड है आपके पास तो वही चीज फिर से लिख दिया अपन ने 2s1h2 तो 2 टाइम्स द स्लोप इन बैंकिंग इनटू हाइट ऑफ बैंकिंग स्क्वायर हाइट ऑफ बैंकिंग स्क्वायर तो 2 इनटू स्लोप इन बैंकिंग दैट बीन गिवन एज 1.5 तो 2 इनटू 1.5 इनटू h दैट इज 0.89 स्क्वायर 2 इनटू 1.5 इनटू 0.89 स्क्वायर कितना आएगा 2.3763 यस 2.3763 सेम वे फॉर नेक्स्ट केस में क्या होगा 2 इनटू अगेन 1.5 इनटू 0.62 स्क्वायर 1.1532 एंड सो ऑन के बाद वाला 0.6912 इसके बाद में 2.37 अब फाइनली लास्ट 7.3008 ठीक है तो ये इन दिस वे वी हैव कैलकुलेटेड द वैल्यूज ठीक है ना दीस वैल्यूज वी हैव कैलकुलेटेड है ना तो यहाँ पे क्या किया अपन ने b1 b2 into h की वैल्यू भी निकाले 2s1h2 की भी वैल्यू निकाले तो वी हैव कैलकुलेटेड दीस वैल्यूज जस्ट देयर इज एन एडिशन टू फाइंड आउट द एरिया एरिया में क्या रहता है कि दोनों चीज ऐड कर लो 4.005 प्लस 2.3763 कितना होगा नियर अबाउट 6 ही आएगा ना 6.38 आ रहा है क्या बराबर देख लो 6.3813 नेक्स्ट इज 2.79 प्लस 1.1532 Q2 क्या निकालना आपने जो दैट इज द एरिया मीन एरिया नहीं रहेगा यहाँ पे दैट इज द एरिया इंटू डी एरिया वी हैव कैलकुलेटेड जस्ट नाउ 6.3813 वंस अगेन दिस 50 का जो डिस्टेंस वाला कॉलम है वंस अगेन वी कैन वी शुड नॉट टेक अगेन तो हियर 6.3813 मल्टीप्लाइड बाय 50 तो दिस वैल्यू विल बी द वैल्यू विल बी 319.065 यस 319.065 ठीक है 065 यस 065 नेक्स्ट इज अगेन 3.9432 मल्टीप्लाइड बाय 50 50 197.16 अगेन 2.8512 मल्टीप्लाइड बाय 50 142.560 एंड 6.3813 मल्टीप्लाइड बाय 50 319.065 लास्ट वैल्यू 14.3208 मल्टीप्लाइड बाय 50 7.16.04 yes so in this way we have calculated all the values of banking addition of this banking is 1693.89 whether it is correct ye thoda sa check kar lo whether this value is correct or not banking value is correct or not yes sir yes so that means we have calculated the banking value as 1693.89 and the digging value as 2802.56 by using the mid sectional method So we have used the mid sectional method we have find out the quantity of digging we have find out the quantity of banking okay so next is in this all calculations we have come to the conclusion that the quantity of digging is more as compared to the banking on both the sides
in previous problem you have seen that the quantity for banking was insufficient. Pichle problem mein you have seen that banking ka quantity thoda sa kam lag gaya tha, matlab digging quantity was less as compared to the banking quantity. But here digging quantity is more, that is 2802.56, whereas banking required on both the banks is less, that is 1693.89. That means if we are subtracting this value with this value, that means 1108.67 the value is remaining, and this amount can be used for some other site, some other construction work. Okay, so this conclusion can be drawn from all these calculations. Okay, ये सारा calculations it has been done in order to find out this six. So is that clear to everyone? Is that clear to everyone? Yes, sir. ठीक है. In today's lectures we have gone through the different things. The first most important thing, we have gone through the longitudinal slope of bed which was mentioned. ठीक है ना, सबसे important जो था आज के problem में the slope was given. ठीक है, वो 1 in 5000 था, वो एक इम्पोर्टेंट थिंग थी. और वो स्लोप अपवर्ड ग्रेडियंट में लेना था कि डाउनवर्ड में था, वो भी एक इम्पोर्टेंट था. तो वी हैव टेकन एज डाउनवर्ड इन ऑर्डर टू हैव अ फ्लो ऑफ वाटर, इन ऑर्डर टू मेंटेन द फ्लो ऑफ वाटर. तो इसलिए अपन ने डाउन में लिए थे, डाउन में, इसलिए माइनस लिए. तो ये कंसेप्ट बहुत ज्यादा विद इन द लाइन्स ये स्टेटेड था, जो आपने मतलब लॉजिकल वे में थिंकिंग की है कि कैनाल होने की वजह से फ्लो ऑफ वाटर मेंटेन करना था, इसलिए माइनस लेना है. ठीक है, तो वी हैव टेकन एज माइनस साइड. तो ये एक इम्पोर्टेंट था. नेक्स्ट वी हैव यूज्ड इन टुडेस प्रॉब्लम एज मिड सेक्शनल मेथड. ठीक है, सो दैट मींस वी कैन यूज बोथ मेथड इन, दैट इज द मीन एरिया मेथड और मिड सेक्शनल मेथड, डिपेंडिंग अपॉन द दैट इज द नेम गिवन. ठीक है, वेदर वी हैव टू यूज द मिड सेक्शनल मेथड और द मीन एरिया मेथड. इफ इट इज नॉट गिवन देन इट इज अप टू यू विद इन By any of the one method you can find out the quantities of the digging as well as in banking. ठीक है, तो ये आज के प्रॉब्लम में, here we will end this problems related with that is the earthwork in case of canals. ठीक है, इसमें some more problems are there, but these are the maximum जो अपने university exams में जो पूछा था, offline में जो था exams में जैसा होता था. तो ये these two types were very very important. ये जो दो types अपने cover किए थे कल के problem में और आज के, these two types of problems were very very important. So we have covered the quantity of that is in canals. In next lecture we will switch over to next topic. ठीक है ना, अभी कैसा है कि थोड़े से problems अपन ने बहुत लिए है, calculations part अभी हुआ है. तो in next lecture we will switch over to the unit number 2. ठीक है ना, that is detailed estimate. So in next lecture we will have the lecture on detailed estimate. ठीक है, यूनिट नंबर 2 इज वेरी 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 इंपॉर्टेंट. ठीक है ना, यूनिट नंबर 2 इज अगेन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज यूनिट नंबर 1 वॉज प्रिलिमिनरी एस्टिमेट, दैट इज द अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट. बट यूनिट नंबर 2 इज डिटेल्ड एस्टिमेट. एवरी पार्ट ऑफ कैलकुलेशंस और एवरी मटेरियल कैलकुलेशंस विल बी कैलकुलेटेड बाय डिफरेंट मेथड्स. ठीक है, तो डिटेल्ड एस्टिमेट जो है यूनिट नंबर 2 नेक्स्ट लेक्चर का, इस पर जो टाइम टेबल रहेगा, तो वी विल स्टार्ट यूनिट नंबर 2 इन नेक्स्ट लेक्चर. ठीक है, तो हियर वी विल एंड दिस टुडेज लेक्चर्स. ठीक है, एंड आल्सो द यूनिट नंबर 1. तो यूनिट नंबर 1 से कोई डाउट है किसी का? सर आपने प्रिज्माइडल और ट्रेपेजॉइडल मेथड नहीं ली सर. हाँ, प्रिज्माइडल और ट्रेपेजॉइडल मेथड कैसा है कि प्रिज्माइडल और ट्रेपेजॉइडल मेथड ये मैथमेटिकल्स में, जैसे आपने M1 M2 या फिर मैथमेटिक्स में पढ़े थे, और ये थोड़ा सा कैसा है कि इट हैज नॉट बीन यूज्ड फॉर द कंस्ट्रक्शन वर्क, मतलब कंस्ट्रक्शन में बोलो, अर्थवर्क इन एक्सकवेशंस में प्रिज्माइडल एंड ट्रेपेजॉइडल मेथड इज नॉट बीन यूज्ड. क्यों, व्हाई इट इज सो? बिकॉज इन वन फार्मूला वी कैन फाइंड आउट द कंप्लीट थिंग. ठीक है ना, एक ही फॉर्मूले में मतलब पूरा कैलकुलेशंस हो रहा है, और थोड़ा सा कैसा है कि उसमें मतलब डायरेक्ट वे में आंसर आ रहा है, उसमें ज्यादा कैलकुलेशंस नहीं होते. जैसे आपका फॉर्मूला देखेंगे आपने प्रिज्माइडल का और ट्रेपेजॉइडल का फॉर्मूला भी अपने पास है, तो बहुत एक मतलब एक शॉर्ट वे में आंसर्स आ रहे हैं. ठीक है, तो प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू और साइट पॉइंट ऑफ व्यू और कैलकुलेशंस पॉइंट ऑफ व्यू, जो मतलब जो G9 है बोलो या फिर मोस्ट कॉमनली मेथड्स है, तो दीज आर द टू मेथड्स, मिड सेक्शनल मेथड एंड द मीन एरिया मेथड्स. ठीक है ना, दीज टू मेथड्स आर मोस्ट कॉमनली यूज ऑन साइट्स. वी कैन यूज प्रिज्माइडल, वी कैन यूज ट्रेपेजॉइडल मेथड, बट कैसा है कि एक ही फॉर्मूले का आंसर है वो, बस एक फॉर्मूले में वैल्यूज डालो, A1 A2 A3 पूरे वैल्यूज फाइंड करो और सारी चीजें डाल दो एक साथ और आंसर आ गया आपका. ठीक है,
तो वो बहुत ज्यादा मतलब एक सिंपलेस्ट मेथड्स है दोनों भी, फेजर मॉडल और ट्रेपेजॉइडल मेथड, और साइट्स पे भी ज्यादा यूज नहीं होते, कंस्ट्रक्शन साइट्स पे बोलो या फिर रोड्स और फॉर्मेशन और ये सारे जो है कैनाल्स में, वो दो मेथड्स ज्यादा यूज नहीं होते, तो देयरफॉर वी हैव नॉट कवर्ड। बट अगर उसका भी प्रॉब्लम लेना है तो वी कैन टेक द प्रॉब्लम्स, बट बहुत सिंपल प्रॉब्लम्स है उसके, सिर्फ फॉर्मूले में डालना है आपको और आंसर निकालना है बस, और कुछ नहीं है, बस ये देखना है कि कहाँ पे 2 times है, कहाँ पे 4 times है, कहाँ पे 3 times है, कहाँ पे किससे मल्टीप्लाई हो रहा है, बस थोड़ा सा ब्रैकेट में प्रॉपर इसमें लिखना है आपको बस, और कुछ में ज़्यादा मतलब प्रॉब्लम नहीं है उसमें, ठीक है। बट दीज टू मेथड्स आर इम्पोर्टेंट, दैट इज द मीन एरिया मेथड एंड मिड सेक्शनल मेथड। अगर वो भी लेना है आपको तो दैट प्रॉब्लम्स वी विल ऑल्सो टेक, ठीक है, बट वो इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इसलिए थोड़ा सा अपन वी विल ट्राई टू स्किप। एग्जाम्स में भी आपके जो है, और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू बोलो, प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू बोलो, और फील्ड पॉइंट ऑफ व्यू बोलो, कि दीज टू मेथड्स आर मोस्ट कॉमनली यूज, दैट इज द मीन एरिया मेथड एंड मिड सेक्शनल मेथड, ठीक है। तो इज दैट क्लियर टू एवरीवन? यस सर, यस यस सर, यस, ठीक है। अगर फिर भी लेना है कोई प्रॉब्लम नहीं है, मेरे पास उसके भी प्रॉब्लम सॉल्व है, उसका भी मतलब मैं आपको बता सकता हूँ कि कैसे निकालते हैं और कैसे उसके एरियाज रहते हैं, बहुत सिंपल है, एक ही फॉर्मूले में सारे डाटा फीड होता है और एक ही लाइन में उसका आंसर भी आ जाता है। जैसे इसको यहाँ पे इतना बड़ा टेबल लगता है कि इतने सारे कैलकुलेशंस लगते हैं, इतना सारा मतलब इसको नंबर ऑफ कॉलम ज़्यादा लगते हैं और ये सारे जो है, तो इससे क्वांटिटीज भी निकल रही है, बट ये है थोड़ा सा एक दैट इज अच्छा मतलब ये इससे रिजल्ट मिलते हैं, और प्रिज्म मॉडल और ट्रेपेजॉइडल से जो रिजल्ट मिलते हैं दैट इज नॉट टेकन फॉर कैलकुलेशन, फील्ड वर्क के लिए बोलो या फिर अदर कैलकुलेशंस के लिए, उसके जो थोड़े से रिजल्ट्स प्रिसाइज नहीं है, ठीक है ना, बट द रिजल्ट्स टेकन बाय मीन एरिया मेथड और मिड सेक्शनल मेथड प्रिसाइज वे में है, एक्यूरेट रिजल्ट्स है और मोर अप्रोप्रिएट रिजल्ट्स है और जिनाइन रिजल्ट्स है, तो देयरफॉर दिस टू मेथड्स आर मोस्ट कॉमनली यूज, ठीक है, ओके। और कोई किसी को पूछना है और बियॉन्ड दिस एनी क्वेरीज रिलेटेड विद यूनिट नंबर 1? यूनिट नंबर 1 से रिलेटेड कुछ पूछना है? तो सर यस, ठीक है, तो अपन यूनिट नंबर 1 यहां पे एंड करेंगे, यूनिट नंबर 1 एंड होगा और यूनिट नंबर 2 नेक्स्ट लेक्चर का जो रहेगा वो इंट्रोडक्शन रहेगा और एक्चुअल अपन प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे, फर्स्ट फॉर लोड बेयरिंग स्ट्रक्चर्स, नेक्स्ट फॉर फ्रेम स्ट्रक्चर्स। जैसे मैंने बता रहा हूं वी हैव टू फाइंड आउट द क्वांटिटीज, मैं एक ब्रीफ आइडिया देता हूँ यूनिट नंबर 2 का, एक 2 मिनट में, ये यूनिट नंबर 2 डील्स विद द फाइंडिंग आउट द क्वांटिटीज। जैसे अपने पास PCC, सबसे पहले अर्थवर्क इन एक्सकेवेशंस है ना, तो अर्थवर्क इन एक्सकेवेशन मेरे पास 10 कॉलम है, 10 कॉलम में कितना अर्थवर्क इन एक्सकेवेशन LBS में लगेगा वो मालूम करो, फिर PCC मालूम करो, फिर DPC मालूम करो, डैम प्रूफ कोर्स, फिर प्लेन बीम अगर डालना है तो वो प्लेन बीम का क्वांटिटीज मालूम करो, कॉलम्स की क्वांटिटीज मतलब मीटर क्यूब में कितना क्वांटिटी लगेगा उसमें कॉन्क्रीट वो मालूम करो, तो ऐसे एवरी पर्टिकुलर प्लास्टरिंग है मीटर क्यूब मीटर स्क्वायर में, डोर्स विंडोज है मीटर क्यूब में, और पेंटिंग मीटर स्क्वायर में है ना, और रनिंग मीटर्स में DPC, ये सारी चीज़ें जो है वी हैव टू फाइंड आउट इन यूनिट नंबर 2, ठीक है। तो यूनिट नंबर 2 इज अगेन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, विच वी विल स्टार्ट इन नेक्स्ट लेक्चर। So, give the attendance.